हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। तो मैं आपको लिए एक वीडियो लेके आती हूँ। रिक्वेस्ट आप लोग कर रही थी कि दो एक दिन पहले कि मैं स्पाइसी कुकिंग करते करते मैं सीजिंग करूँगी, तो वही वीडियो के लिए आई हूँ। ये देखो, मैं किचन में चली आई। यहाँ पे राइस हो रही है और यहाँ पे आज मैं अंडे का झोल, बंगाली में झोल कहते हैं आप लोग, अंडे का करी है। ये मैं सब्जी मैं बना रही हूँ और सीजिंग कर रही हूँ। बहुत तेज सीजिंग है। तो चलो अंडे बना रही हूँ। तो चलो, कढ़ाई में तेल गरम हो गई। अब मैं एक एक करके अंडे को तेल के अंदर दे रही हूँ। तो चलो, बहुत सीजिंग हो रही है और बहुत ही स्पाइसी हो रही है। तो चलो, कितने मसालादार खाना पका रही हूँ। ये अदरक का पेस्ट है और ये लहसुन का पेस्ट है, लहसुन का पेस्ट है, ये अदरक का पेस्ट है। बहुत ही स्पाइसी खाबर बना रही हूँ आपका रिक्वेस्ट के लिए। और ये धनिया का पाउडर है, मैं थोड़ा डाल, बहुत स्पाइसी मज़ेदार। तो बहुत ज़्यादा सर्दी भी हो गई। बेसिन है ना, बेसिन में फेल दिया। तो चलो, बहुत स्पाइसी खाना मैंने आज पका लिया। तो चलो बैक कैमरा देख लेती हूँ। चलो, चलो वीडियो ख़त्म करने से पहले ये
तो फ्रेंड्स चलो, अच्छे लगे तो कमेंट पे लिख देना, और कौन कौन वीडियो आप लोग देखना चाहते हो तो मैं एक एक करके कोशिश करूँगी आपका रिक्वेस्ट रखने के लिए। तो चलो, ये अंडे का सब्जी बन गई, पक गई। अब हम लोगों ने रातों का खाना शुरू कर देती हूँ। मैं बंगाली हूँ ना, इसलिए हिंदी थोड़ा थोड़ा बोल देती हूँ, तो आप लोग समझ रही हो ना। तो चलो, टाटा बाय, गुड नाइट।